दोस्तों, ये एक स्लाइडिंग गेट का नीचे का हिस्सा, पर यह आगे पीछे मूव करने में काफी परेशानी पैदा करता है। यह स्मूथली मूव नहीं होता। इसका कारण यह व्हील एंगल और इसके बेड के बीच का गेप है। इस गेप को एडजस्ट करना होगा। इसके व्हील को हटाकर स्केल से मार्किंग करनी होगी। ग्राइंडर मशीन से इसमें कट लगाकर व्हील को अंदर की तरफ पाइप में फिट करना होगा। दोबारा वेल्डिंग करके फिक्स कर दिया जाए। अब इसके मोमेंट को चेक करें। इजीली और स्मूथ चलेगा और जो गप था वह कम हो गया। जे मैकेनिकल।